है दीन में भलाई दुनिया आखिरत की पैगाम शुएब काशफी हम सब का रहनुमा। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वलआकिबतु लिलमुत्तकीन والصلاة والسلام على سيد المرسلين وقائد الأولين والآخرين وخاتم الرسل والنبيين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وجنوده أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل من عليها فان ويبقى وجهك ذو الجلال والإكرام صدق اللہ العظیم۔ بزرگان محترم، معزز سامعین، اسی آیت کے تحت کچھ مضمون گزشتہ جمعے کو بیان ہوا تھا اور یہ پیش کیا جا رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو، زمین، آسمان، چاند، سورج، ستارے اور جو بھی ہے، اس کو بہت ہی خوبصورت بنایا ہے، بہت ہی منظم بنایا ہے، بہت ہی مستحکم بنایا ہے۔ اتنی عظیم کائنات جس کی قدامت کے بارے میں کتنی پرانی ہے، یہ آسمان کتنا پرانا ہے، یہ چاند، سورج، ستارے کتنے ہیں، یہ سمندر کتنے پرانے ہیں، یہ زمین کتنی پرانی ہے، اس کے بارے میں سائنسدانوں کو کوئی حقیقی بات معلوم نہ ہو سکی، اندازے پر ٹھوکتے رہتے ہیں، فلاں چیز کو بن کر کے اتنے کروڑ سال ہو گئے، فلاں چیز کو بن کر کے اتنے ارب سال ہو گئے، فلاں چیز کو بن کر کے اتنے کھرب سال ہو گئے، لیکن ان کے ایک اندازے ہیں، یہ کوئی حقیقی معلومات نہیں ہے۔ کائنات اور کائنات کی چیزیں بن کر کے اور کون سی چیز کب بنی ہے، کیا علم اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کو نہیں ہے، یہ بھی غیبی امور میں سے ہے۔ اور ایسی شاندار بنایا ہے اور عیب سے خالی بنایا ہے کہ کسی بال برابر بھی کسی سائنسدان کو اور کسی فلسفی کو اللہ کی بنائی ہوئی کسی چھوٹی یا بڑی مخلوق میں کوئی عیب نظر نہیں آ سکتا۔ نظر عیب کہاں سے آتا؟ چھوٹی سے چھوٹی چیز کی حکمت اور اس کے جو بنانے کا طریقہ اور انداز ہے اور جو اس کے فوائد ہیں، اس کو ہی سمجھنے میں ان کو بڑی دقت پیش آ رہی ہے۔ پیاز کے چھلکے کے بارے میں بھی معلومات کرنا مشکل، بال کے بارے میں بھی بات کرنا مشکل، تو پوری معلومات کرنا ہی مشکل ہے تو عیب کہاں سے تلاش کریں گے؟ قرآن حکیم میں سورہ ملک میں ارشاد ہے، الذی خلق سبع سماوات طباقا۔ پہلے اللہ تعالیٰ کی صفات کو بیان کیا گیا ہے کہ وہ عزیز ہے، وہ غفور ہے، وہ ہر چیز پر غالب ہے اور بہت ہی معاف کرنے والا۔ الذی خلق سبع سماوات طباقا، جس نے سات آسمان بنائے تہ بتہ، سات آسمان ہیں اور ہر دو آسمانوں کے درمیان بہت بڑے بڑے فاصلے رکھے ہیں، کوئی آسمان پر جا نہیں سکتا۔ حضور سرور کون و مکان صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے، یعنی آپ کی نبوت سے پہلے، شیاطین اور جن یہ آسمانوں کے قریب جاتے تھے، اندر تو نہیں جاتے تھے لیکن آسمانوں کے قریب جاتے تھے، اور فرشتوں میں جس قانون خداوندی کا اور فیصلے کا ذکر چلتا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے فلاں چیز کے بارے میں فیصلہ کیا، فلاں چیز کے بارے میں فیصلہ کیا، اب دنیا میں ایسا ہونے والا ہے، اب دنیا میں ویسا ہونے والا ہے، یہ چپکے سے سن کر کے آ جاتے ہیں اور آ کر کے جادوگروں اور کاہنوں کے کان میں پھونک دیتے تھے، دیکھو آئندہ یہ ہونے والا ہے۔ اب یہ جادوگر اور کاہن ڈینگ مارنے کے لیے لوگوں کو بتلایا کرتے تھے، دیکھو اب انقلاب آنے والا ہے، اب فلاں حکومت جانے والی ہے، اور اب زلزلہ آنے والا ہے، اور فلاں چیز ہونے والی ہے۔ تو جو بات یہ سن کر کے جنات اور شیاطین
आसमानों के करीब जाकर के फरिश्तों की गुफ्तगू से सुन करके आते थे, उसको बतला देते थे। फिर ये जादूगर जो है एक सच्ची बात में दसियों झूठ बातें मिलाते थे, यह हदीस में आता है, दसियों झूठी बातें मिला देते थे, उसमें से जो बात सच्ची निकल जाती थी वो जो फरिश्तों से मालूम हो गई थी तो बहुत ही बगलें बचाते थे, देखो हमने गैब की बात बता दिया, हमने गैब की बात बता दिया। और जो झूठी बातें निकलती थी लोग उसका तस्करा नहीं करते थे। जैसे लोग आमिल कामिल के पास जाते हैं, अगर किसी आमिल कामिल के पास गए और उसकी ताबीज घंटे से फायदा हो गया तो बहुत चर्चा करते हैं, और अगर फायदा नहीं हुआ तो उसका जिक्र ही नहीं करते, खामोश होकर बैठ जाते हैं, बेवकूफ बन जाते हैं कि हजारों रुपए दे दिए कोई फायदा नहीं हुआ है। तो ऐसे ही ये काहिन लोग भी किया करते थे, सच्ची एक बात में जो उन्होंने सुन लिया था और उसमें दसियों बातें झूठी मिला करके चालू कर दिया करते थे। लेकिन सरदार दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बासत के बाद अल्लाह ताला ने आसमान पर फरिश्ते बिठा दिए, अब ये आसमानों के करीब नहीं जाते हैं, अगर जाने कोशिश करते हैं इनको शहाब साकिब से मारा जाता है। ये जो कहते हैं हम लोग सितारा टूट रहा है, सितारे टूटते रहते हैं, तो सितारे टूटते जहां पर हैं वैसे वहां पर उनसे इनको मारने का भी काम लिया जाता है। सितारे तो पहले भी टूटते थे लेकिन अब उनसे मारने का काम लिया जाता है। अगर कोई कोशिश करके आसमान के करीब कोई जिन और शैतान पहुंचने की कोशिश करता है उसको फरिश्ते मालूम उसको फरिश्ते मारा करते हैं। तो फरमाया अल्लज़ी खलक़ सबा समावातिन तिबाका, सात आसमान बनाए हैं। तो आसमानों के ऊपर तो कोई पहले भी नहीं जाता था, करीब जाते थे, अब उन पर पाबंदी लग गई। चुनाचे जिन्नातों के को बड़ी फिक्र हुई कि आखिर ये क्या हुआ, ये दुनिया में इनकलाब क्या आ गया, हम लोग पहले आसमान से करीब जाते थे और बहुत सारी बातें फरिश्तों की सुन सुन करके कान लगा लगा करके मालूम कर लिया करते थे, अब हमें कुछ पता ही नहीं चलता है, हमें मारा जाता है। सारे दुनिया के अंदर फिर गए मीटिंग करके, कोई किसी तरफ गया, कोई किसी तरफ गया जिन, कोई किसी तरफ गया जिन और शैतान। एक मरतबा वादी नखला में सरदार दो जहां सल्लम जो है इस वाक्य को तफसीलन बाद में बयान करूंगा, हुजूर नमाज फजर पढ़ रहे थे, उसमें कुरान शरीफ की तिलावत कर रहे थे, वो जिन जो तलाश में निकले थे कि देखें क्या वजह है, अब हमको आसमानों पर जाने नहीं दिया जाता है, हमको मारा जाता है, जब कुरान की आवाज कान में पड़ी तो मुतासिर हुए और कहने लगे बस इसकी वजह से हमारा आसमान पर जाना बंद हो गया है। हुजूर को पता नहीं चला, कुरान कहता हुजूर को बाद में पता चला जिन्नात आए थे और उसके बाद वो मुसलमान भी हो गए। तो सात आसमान तह बतह, आसमान पर कोई नहीं जा सकता। सरदार दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज में तशरीफ ले गए थे, और भी मेराज में तशरीफ ले गए तो कैसे, जब पहले आसमान के दरवाजे पर पहुंचे जिब्रील ने खटखटाया, अंदर का फरिश्ता बोला कौन, कहा जिब्रील, कहा तुम्हारे मम्मा का तुम्हारे साथ कौन है, कहा मोहम्मद है। फरिश्ते ने अंदर से पूछा मोहम्मद को बुलाया गया है, देखिए फरिश्ते ने अंदर से पूछा मोहम्मद को बुलाया गया है, जिब्रील ने कहा हाँ इनको बुलाया गया है, तब जाकर के दरवाजा खोला। अब सवाल एक पैदा होता है, सरकार तशरीफ ले जा रहे थे, दरवाजा खुला ही रहना चाहिए था पहले से, जैसे कोई मेहमान आपके यहां आ जाए तो आप दरवाजा खोलकर रखते उसका इस्तकबाल करते हैं, ये दरवाजा बंद था, ये बहस की जा रही है कौन है क्यों आया है, ये बहस क्यों की जा रही है, यह नहीं होना चाहिए था। लेकिन हां हकीकत ये होना चाहिए था, इससे बतलाना मकसूद है कि आसमान का दरवाजा किसी के लिए खुलता नहीं है, अगर खुला है तो आकाए कायनात सरदार दो जहां से असलम के लिए खुला है। तो जो तशरीफ ले गए तो आसमानों के अंदर कोई नहीं जा सकता है, सात आसमान तह बतह। ऐसे ही दूसरी आयात से मालूम होता सात जमीनें भी हैं, एक पर एक है, एक पर एक है, एक पर एक है, इसका अभी लोगों को पता नहीं चल सका है, लेकिन सात आसमानें सात जमीनें अल्लाह ताला ने बनाया है, और जिसने बनाया वही बतला रहा कि मैंने बनाया है। तो अल्लज़ी खलक़ सबा समावातिन, इस आयत में सिर्फ आसमानों का जिक्र है, अल्लज़ी खलक़ सबा समावातिन तिबाका, जिसने तह बतह सात आसमान बनाए हैं। अब फरमा रहे हैं लोगों को चैलेंज करते हुए, दुनिया के बड़े बड़े साहेब इल्म फजल कमार और साइंसदान और फला और फला सबको कहा जा रहा है, मा तला फी खल्क रहमान मिन तफावुत, अल्लाह की पैदा की हुई चीजों में तुम्हें कुछ ऐब नजर आता है, फर्ज इल बसर हल तरा मिन फतूर, नजर को दौड़ा कर देख कहीं कुछ निजाम में फसाद बाकी हो रहा है,
कहीं कोई खराबी है, चांद में खराबी हो, सूरज में खराबी हो, सितारों में खराबी हो, आसमानों में खराबी हो, किसी निजाम में किसी सिस्टम में कोई खराबी पाई जाती है, फर्जिल बसरा हल तरा मिन फुतूर, नजर उठा करके देखे कोई कमी देखता है, फिर चैलेंज किया, सुमर जेल बसरा कर रतीन, दोबारा नजर उठाकर देखे इंसान जिन्नात जिन कोई भी हो, दोबारा फिर नजर उठाकर देखो, सुमर जेल कर रतीन यन करीब ले कल बसर, नजर तुम्हारी जो है लौट करके आएगी, खास ये वह हसीर जलील होकर के आ जाएगी, थक करके आ जाएगी, अल्लाह के किसी मखलूक में, छोटी मखलूक हो बड़ी मखलूक हो, तिनका हो घास हो प्याज के छिलके हो आसमान हो सितारे हो सैारे हो, किसी में तुम कोई आय भी नहीं दिखा सकते इतना शानदार तरीके पर और इतने मुस्तहकम तरीके पर और इतना मजबूत निजाम अल्लाह ताला ने कायम फरमाया है। मैंने अर्ज किया ना अभी कि साइंसदान जो है ये इसी मामले में फंसे रहे हैं कि है क्या चीज, उसमें ऐब तो कोई क्या निकालेगा, जो कुछ अल्लाह ने बना दिया उसको समझने ही में इनका सारा टाइम लग रहा है। इसीलिए कहा जाता है साइंसदान जो है ये तो बता सकते हैं ये क्या चीज है, इस पर तवज्जो कीजिए, साइंसदान ये तो बता सकता है ये क्या चीज है, ये नहीं बता सकता ये क्यों है। क्यों का जवाब किसी के पास नहीं सिवाय मुसलमान के, मुसलमान के पास जवाब ये कि अल्लाह ने ऐसा चाहा, उसकी मर्जी है, वरना इसका जवाब साइंसदानों के पास नहीं है। मसलन एक सेब ले लीजिए, अब सेब में क्या क्या खूबियां पाई जाती हैं, क्या क्या फायदे हैं, क्या क्या नुकसान हैं, क्या क्या विटामिन वगैरह हैं, क्या क्या पाया जाता है, ये तो तुमने बतला दिया, लेकिन सवाल अगर किया जाए ये सारे विटामिन सेब में क्यों है, आम में क्यों नहीं, आम में है तो इमली में क्यों नहीं, इमली में है कोई तो जिस तरीके से केले में क्यों नहीं, कोई नहीं बता सकता। बस इतनी तहकीक की जाती ये क्या है, सेब है तो क्या है, पत्थर है तो उसमें क्या है, लोहा है तो उसमें क्या है, और एटम है तो उसमें क्या है, जर्रात है उसमें क्या है, क्या का जवाब तो है किसी हद तक, 100% तो नहीं, किसी हद तक क्या का जवाब है कि जितनी चीजें अल्लाह ताला ने बनाई है उसमें क्या क्या चीजें रखी हैं और कौन कौन सी हिकमतें रखी हैं और कौन कौन से कमालात रखे हैं, ये तो एक हद तक साइंसदान बता देता है अल्लाह के दिए हुए इल्म से और अकल से, लेकिन ये नहीं बता सकता ऐसा क्यों है, अंडे में से बच्चा क्यों निकलता है, क्यों का जवाब नहीं, वो निकलता है, इससे पैदा हो जाता है, सफेदी से पैदा होता है, जर्दी खाता है, परवरिश पाता, ऐसा क्यों हो रहा है, यह बच्चा डायरेक्ट मर्जी के पेट से क्यों नहीं निकला है, तो क्यों का किसी के पास कोई जवाब नहीं है। तो फरमाया हल तरा मिन फुतूर सुम्मर जेल बसर कर लतीन, फिर नम आंखों को दोबारा लौटा करके देख अल्लाह के हर मखलूक को, सुम्मर जेल बसर कर लतीन इन करीब इलैक अलबसर खासी वहु हसीर, तेरी आंखें जो है जलील होकर के वापस आएंगी। जब आदमी किसी मकसद में कामयाब न हो तो जलील हो जाता है, वह हसीर और थकी हुई रहूंगी, मतलब यह है कि अल्लाह ताला की मखलूकात में जो कुछ भी बना दिया उसमें कोई ऐब नहीं है, हिकमत तलाश करते रहो, ऐब अल्लाह ताला की किसी बनाई हुई चीज के अंदर नहीं है। तो बड़ी जबरदस्त कायनात को बनाया है, उसी ने जमीन को बनाया है, जमीन में कितनी चीजें पैदा कर दिया है, बे इंतहा नियमतें हैं, जंगल है, दरिया है, समुन्दर है, हवा है, फिजा है, और न जाने क्या क्या जमीन के ऊपर है, न जाने क्या क्या नियमतें जमीन के अंदर है, सब आपको मालूम पैदा कर दिया गया है। अल्लाह ताला ने जब जमीन को पैदा फरमाया तो सबसे आखिर में हजरत आदम अला नबीना वाले सलातुस्सलाम को पैदा फरमाया। हदीस में आता है अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हुजूर सरवर कौन मकान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा मेरा हाथ पकड़ा। हाथ पकड़कर जब कोई बात किसी से कही जाती है तो बहुत ज्यादा तवज्जो दिलानी होती है, बहुत प्यार के साथ मोहब्बत के साथ हाथ पकड़ करके बात की जाती है। कहते हैं सरकार ने मेरा हाथ पकड़ा और फरमाया तुमको मालूम होना चाहिए हफ्ते के दिन अल्लाह ताला ने जमीन को पैदा किया, हफ्ते के दिन जमीन को पैदा किया, इतवार के दिन पहाड़ों को पैदा किया जो जमीन की मेखें हैं, ये साबित हो चुका है जमीन की मेखें। आप गौर कीजिए कुरान ने जैसे बहुत सारी बातें अजीब गरीब फरमाई हैं जिसका लोगों को पहले से इल्म नहीं था, उन्हीं में से यह भी है कि पहाड़ जो है वह जमीन के लिए मेघ का काम करते हैं, लेकिन कुरान ने 1450 साल पहले बता दिया जमीन के लिए पहाड़ मेघ है,
इसकी वजह से जमीन ठहरी हुई है, वरना यह डामाडोल कश्ती की तरह रहती। तो इतवार के दिन जो है पहाड़ को पैदा किया, और पीर के दिन जो है जंगलात पैदा किए। मंगल के दिन बीमारियां, आजारियां, मुसीबतें, बलाएं मंगल के दिन पैदा किया है। एक हदीस में आता है कि साल भर में ऐसे मौके आते रहते हैं जब अल्लाह ताला बीमारियों को छोड़ते हैं। ये जो कहते हैं डॉक्टर वायरस, वायरस ये क्या है, कहां से आ गए, ये छोड़ते रहते हैं। जाहिर बात है जब अल्लाह ताला ने छोड़ा है तो अल्लाह ताला की पनाह में आदमी आएगा, जब ही महफूज रहेगा, रुजू उससे करना चाहिए ना। तो फरमाया मंगल के दिन अल्लाह ताला ने तमाम नागवार, नापसंदीदा चीजें, बुरी चीजें अल्लाह ताला ने मंगल के दिन पैदा किया। बुध के दिन अल्लाह ताला ने नूर पैदा किया। जुमेरात के दिन अल्लाह ताला ने तमाम जानवरों को, हैवानात को पैदा किया, तमाम बड़ी बड़ी मखलूकात को इस तरह पैदा किया कि शनिचर को जमीन पैदा किया, इतवार को पहाड़ पैदा किया, पीर को जंगलात पैदा किए, मंगल को बीमारियां पैदा किया, बुध को रोशनी पैदा किया, नूर पैदा किया, जुमेरात को हैवानात बनाए। अभी आदम अलैहिस्सलाम का जिक्र नहीं आया है। एक कामिल दर्जे की मखलूक है और अल्लाह ताला की तखलीकी का एक शाहकार है इंसान। बड़ी अजीब गरीब मखलूक है, बड़ी बेइंतहा सलाहियत रखने वाली है। जितनी सलाहियतें इंसान में है उतनी सलाहियतें फरिश्तों में नहीं है। फरिश्ता एक ही काम कर सकता है जिस पर अल्लाह ताला ने लगा दिया है, और ये हर तरह काम करता है। तो अब आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया, तमाम बड़ी बड़ी मखलूकात तस्करा सरकार ने फरमा दिया। फरमाया आदम अलैहिस्सलाम को जुमे के दिन असर के बाद सूरज गुरूब होने से पहले पहले पैदा किया गया है। सूरज गुरूब होने से पहले पहले पैदा किया गया है आदम अलैहिस्सलाम को। तो ये चूंकि अल्लाह ताला का एक शाहकार है, लिहाजा तमाम इंतजाम करने के बाद, इसलिए कि इंसान हर चीज इस्तेमाल करता है, आग, पानी, हवा, मिट्टी, जंगल, दरिया सब इस्तेमाल करते हैं। हमारे इस्तेमाल की चीजें, ये कह लीजिए हमारे इस्तेमाल की चीजें पहले पैदा कर दिया। जैसे कोई मेहमान आता है तो उसकी मेहमान नवाजी का सामान पहले से रखा रहता है, आते ही दस्तरखान लगा दिया जाता है। ऐसे अल्लाह ताला ने इंसानों की जरूरत का हर सामान पहले पैदा कर दिया है, और आखिर में इंसान को जो तमाम मखलूकात के बादशाह है, अशरफुल मखलूकात है, उसको बादे पैदा किया आदम अलैहिस्सलाम को। आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया, उसके बाद इंसानों से सिलसिला चल पड़ा है। इंसान को अल्लाह ताला ने बड़ी सलाहियत दिया है। शक्ल सबसे ज्यादा खूबसूरत है, कुरान की मिर्शाद है वसव्वरकुम फअहसन सुवरकुम, तुम्हारी खास शक्ल बनाया है और बेहतरीन शक्ल तुम्हारी बनाया है। अगर आप कहीं इंसानों को खड़ा कर दें एक तरफ 10-20, और 10-20 जनाब कुत्ते खड़े कर दें, कौन अच्छा लगेगा? इंसान अच्छा लगेगा। अगर इंसानों को खड़ा कर दें और 10-20 बकरे खड़े कर दें, कौन हसीन है? अगर इंसानों को खड़ा कर दें और 10-20 भैंसें खड़ी कर दें तो कौन हसीन है? इंसान से बढ़कर के हसीन कोई मखलूक नहीं है। ये तो बहुत ही पुरकशिश मखलूक है, जिसने पैदा किया वही कह रहा है वसव्वरकुम फअहसन सुवरकुम, तुम्हारी तस्वीर बनाए, तुम्हारी शक्ल बनाया है और तुम्हारी शक्ल बड़ी बेहतरीन बनाया है। सूरह उत्तीन में इरशाद है वत्तीन वज़ैतून वतूर सीनीन वहादर बलदिल अमीन लकद खलकनल इंसान फी अहसन तकवीम, कसम है इंजीर की, कसम है जैतून की, कसम है तूर सेना की, पहाड़ की जिस पर मूसा अलैहिस्सलाम पर तजल्ली हुई थी, और कसम है बलद यमीन मक्के की। इंजीर की, जैतून की, तूर पहाड़ की, मक्के की सरजमीन की अल्लाह ने कसम खाया है। अब आप सोचते होंगे अल्लाह ताला ने कसम क्यों खाई? इंसान के लिए अल्लाह के अलावा किसी चीज की कसम खाना जायज नहीं है, खुद क्यों कसम खाया है? खुद कसम खाने की वजह यह है, ये बतलाना चाहते हैं देखो मेरी कुदरत कैसी है, मैंने कैसी कैसी चीजें बनाया, तुम नहीं बना सकते हो, हैरत अंगेज चीजें मैंने मिट्टी से पैदा कर दिया है। अपने कमाल कुदरत के मुजाहरे के लिए इन चीजों की कसम खाया है, और कुरान में और भी चीजों कसम खाई गई है। तो अपना कमाल जाहिर करना मकसद है। वत्तीन वज़ैतून वतूर सीनीन वहादल बलदिल अमीन, चार कसमें खाने के बाद फरमाते हैं लकद खलकनल इंसान फी अहसन तकवीम, मैंने इंसान को बेहतरीन मेयार पर और साख्त पर पैदा किया है।
इतना शानदार कोई नहीं है। जिनों को खड़ा कर लीजिए और इंसानों को खड़ा कर लीजिए, उनकी शक्लें देख करके आप भागेंगे, खौफनाक शक्लें। तो सबसे ज्यादा हसीन, और हसीन होने के साथ साथ बड़ा बाकमाल भी इंसान है। इंसान को जितने कमालात अल्लाह ने दिए हैं, अपनी मखलूकात में से किसी को कमालात नहीं दिए। और इंसान को जितना अल्लाह ताला ने नेमतों से नवाजा है, अपनी मखलूकात में से किसी को इतनी नेमतों से नहीं नवाजा है। वलकद करमना बनी आदम, हमने आदम के बेटों को और आदम की बेटियों को, औरतों को दोनों को, आदम के बेटों को और आदम के बेटियों की हमने बड़ी इज्जत बख्श दिया है। बनिया वह हमल ना हम फिल बर वल बहर, और हमने इनको खुशकी तरी में सवारियां दिया है। बैलगाड़ी पर चले जा रहे हैं, साइकिल पर चले जा रहे हैं, मोटरसाइकिल पर चले जा रहे हैं, कार में चले जा रहे हैं, रेल में चले जा रहे हैं, बस में चले जा रहे हैं, पानी की कश्तियों पर चले जा रहे हैं, हवाई जहाज में चले जा रहे हैं। सवारी किसी और मखलूक को मयसर नहीं है, फरिश्ते खुद आते जाते हैं, जिन खुद आता जाता है, किसी के पास कोई सवारी नहीं है। और यहां तो घोड़े और हाथी और खच्चर से लेकर के बड़ी बड़ी सवारियां मयसर हैं। खुश्की में भी चलते हैं, पहाड़ों पर भी चलते हैं, दरियाओं में भी चलते हैं, जंगलात में चलते हैं, हवाओं में उड़ते हैं। कितनी सवारियां दे दिया, ये नेमतें अल्लाह ताला की है। वलकद करमना बनी आदम वहमल्लाहुम फिल बर्र वल बहर वरज़क़नाहुम मिन अत्तय्यिबात, और हमने इनको पाकीजा नेमतें दिया है। जितनी चीजें हम और आप खाते हैं सब पाकीजा है। हां किसी की फितरत मस हो गई हो, वो तो गीदड़ और चूहा और बिल्ली और कुत्ते चाइना के लोग हैं सब खा लेते हैं, वो तो उनकी फितरत मस हो चुकी है सुअरों की तरीके पर। वरना नेक सही फितरत का इंसान और पाकीजा फितरत का इंसान पाकीजा चीजें ही खाता है, और पाकीजा चीजें ही खाने के लिए अल्लाह ताला ने हमारे लिए बनाया है। जितनी चीजें सब पाकीजा चीजें खाई जाती हैं। तो फरमाया वलकद करमना बनी आदम वहमल्लाहुम फिल बर्र वल बहर वरज़क़नाहुम मिन अत्तय्यिबात वफद्दलनाहुम अला कसीरिम मिम्मन खलक़ना तफ़दीला, और जितनी मखलूकात पैदा किया उनमें से अक्सर के ऊपर हमने फजीलत दे दिया है। अंबिया तो फरिश्तों से बड़े हैं, औलिया छोटे दर्जे के फरिश्तों से बड़े हुए हैं, कितनी फजीलत दे दी गई है। हदीस में आता है, मिश्कात शरीफ में है, सरकार ने फरमाया कि जब अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया और उनकी सूरियत को पैदा किया, उनके पुश्ते निकाला, फरिश्तों ने कहा या अल्लाह ये लोग खाएंगे, या कुलून ये शरबून ये पियेंगे, यनकहून ये निकाह करेंगे शादियां करेंगे, यरकबून ये सवारी करेंगे, खाएंगे पियेंगे सवारियां के लिए हैं, शादियां के लिए हैं, बीवी बच्चे इनके लिए हैं, ये तो बड़े मजे करेंगे दुनिया में। लादा एक काम कीजिए, अल्लाह ताला को मशवरा दे रहे हैं, एक काम कीजिए दुनिया इंसानों के लिए कर दीजिए, वो यहीं पड़े रहे हैं, जन्नत वन्नत कुछ नहीं, दुनिया इंसानों के लिए कर दी यहीं पड़े रहे, हमको आखिरत दे दीजिए। ये फरिश्तों अल्लाह ताला से अर्ज किया, गुजारिश की, दरख्वास्त किया कि इंसान जो है ये खाता भी है मजे मजे की चीजें, मजे मजे की चीजें पीता भी है, ये शादियां भी करता रहता है, ये जनाब सवारियां इसकी तरह तरह की हैं, हमारे लिए कुछ भी नहीं है, लादा दुनिया इनके लिए कर दीजिए, आखिरत हमारे लिए कर दीजिए। अल्लाह ताला ने फरमाया वाह भाई वाह, वाह भाई वाह तो नहीं कहा था, मैं कह रहा हूं यानी अल्लाह ताला ने कहा यह कैसे हो सकता है, हमने जिसको अपने हाथ से बनाया है, जिसमें अपनी रूह फूंकी है, जिन्हें बनाने के लिए बड़े जतन किए गए हैं, उसको हम उनके बराबर नहीं कर सकते जिनके बारे हमने कह दिया हो जा, बस हो गए भाई। जिब्रील से अल्लाह ताला ने कहा जिब्रील बन जा, जिब्रील बन गया, मिकाइल बन जा, मिकाइल बन गया, इसराफील बन जा, इसराफील बन गया, इजराइल बन जा, इजराइल बन गए, सारी चीजें तो कुन से बनी हैं, हो जा बस हो गई, कोई अल्लाह ताला कोई मेहनत तो करनी ही पड़ी। इदा अराद शयन अन यकूल लहू कुन फयकून, जब किसी चीज का इरादा करता तो कहता हो जा, बस सोचते ही वो चीज बन गई। तो हमने तो तुमको अपने इरादे कुन से बनाया है, तुम्हारे लिए बनाने के लिए कोई बाकायदा कार्रवाई नहीं की गई है, और इंसानों को बनाने के लिए, आदम को बनाने के लिए बाकायदा हमने कार्रवाई किया है, मिट्टी जमा करवाया, फिर उसको गूंधा गया, फिर उसको सड़ाया गया, फिर पुतला बनाया गया, फिर उसकी बीवी बनाई गई, फिर सजदा करवाया गया, सारे काम तो किए गए हैं। जब अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को बनाने का इरादा फरमाया, यह भी हदीस में आता है, मिश्कात शरीफ में है, जब बनाने का इरादा फरमाया तो
तो जिब्रील से कहा, जिब्रील जमीन पर जाओ, मिट्टी लेकर के आओ, और मिट्टी काली, लाल और सफेद तीनों तरह की होनी चाहिए। जिब्रील आए जमीन के पास, जमीन ने कहा खुदा की पनाह मेरी मिट्टी लेकर के मत जा। अल्लाह के नाम लेकर के पनाह चाहिए, जिब्रील वापस हो गए और अल्लाह ताला की बारगाह में जाकर कहा या अल्लाह वो तो पनाह चाह रही है, वो तो पनाह चाह रही है आपका नाम लेकर के, इसलिए मेरी हिम्मत नहीं हुई उसकी मिट्टी लेने की, मैं वापस आ गया। मिकाइल को भेजा, मिकाइल अली सलाम जमीन पर आए, जमीन ने उनसे भी कहा खुदा की पनाह तुम हरगिज मेरी मिट्टी लेकर के मत जाना। मिकाइल भी वापस हो गए। अल्लाह ताला ने मलकुल मौत को भेजा, मलकुल मौत यानी मौत देने वाला जो फरिश्ता है मारने वाला, उनका नाम इजराइल अलैहिस्सलाम, इजराइल, इजराइल। और इबलीस का नाम है इजाजील, इबलीस का भी नाम ऐसे ही फरिश्तों जैसा, इबलीस तो उसका लकब है, इबलीस माने मक्कार अय्यार फराडी, इबलीस के माने आते हैं, ये उसका लकब है। असल नाम इबलीस का इजाजील, दो जा है। और इजराइल जान निकालने वाले फरिश्ते का मलकुल मौत का नाम इजराइल, इजराइल अलैहिस्सलाम को मलकुल मौत को भेजा तुम जाकर के मिट्टी लेकर के आओ। जमीन ने उनसे भी कहा कि खुदा की पनाह हरगिज मेरी मिट्टी लेकर के मत जाना। इजराइल ने कहा मैं तो लेकर के जाऊंगा, अगर तू खुदा की पनाह मांग रही है मैं अल्लाह ताला की नाफरमानी करूं, मैं इससे पनाह मांगता हूं, खुदा ने मुझे भेजा लेकर के जाऊंगा, अल्लाह ने मुझे भेजा लेकर के जाऊंगा। उन्होंने जबरदस्ती मिट्टी ले लिया, लाल लिया, काली ले लिया, सफेद ले लिया, तरह तरह मिट्टियां ले लिया गया, उन मिट्टियों को गूंधा गया और कुरान कहता है गूंद करके इतना ऐसा कर दिया गया, कुछ दिनों के बाद उसमें चिकनाहट पैदा हो गई। ये जो बर्तन बनाने वाले कुम्हार होते ना, बर्तन बनाने वाले कुम्हार कहते हैं, फौरन मिट्टी घोल करके बर्तन नहीं बनाते हैं, मिट्टी को कुछ दिन तक सड़ाते हैं, सड़ाने के बाद उसमें चिकनाहट पैदा हो जाती है ताकि टूटे नहीं, चिकनाहट पैदा हो जाने के बाद फिर बर्तन बनाते हैं। तो आदम अलैहिस्सलाम का जो खमीर तैयार किया गया उसमें सड़ान पैदा हो गई। खलकनल इंसान मिन सलसालिम मिन हमई मसनून, कुरान कहता है, वल जान्ना खलकनाहु मिन क़ब्ल मिन नारिस समूम, और आदम से पहले हमने जिन्नात को पैदा किया था, उसको हमने आग के शोलों से पैदा किया था, आदम को हमने चिपकती हुई, खनखनाती हुई, सड़ी हुई मिट्टी से पैदा किया, पुतला बनाया गया। अब उसके बाद आदम अलैहिस्सलाम के अंदर रूह फूंकी गई। अब सवाल यह पैदा होता है, आदम अलैहिस्सलाम तो बना दिए गए, हजरत हव्वा, हव्वा अलैहिस्सलाम के बारे में आम तौर पर मशहूर है आदम अलैहिस्सलाम की बाईं पसली से बनी थी, और इस की हिकमत बयान की जाती है बाई मुसली इंसान के दिल की तरफ, दिल उसी तरफ है, इसीलिए मर्दों का मैलान औरतों की तरफ रहता है। लेकिन बाद मौकिन कहते हैं हजरत हव्वा को हजरत आदम की पसली से नहीं पैदा किया गया था, यह बात आपके लिए नई होगी, हजरत आदम, हजरत हव्वा को हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पसली से नहीं पैदा किया गया था, बल्कि जिस मिट्टी से इनको इनका पुतला बनाया गया था उसी में से जो कुछ मिट्टी बच गई थी उसी मिट्टी से हव्वा को बनाया गया। तो दोनों का खमीर एक ही है, बहरहाल दोनों को बना दिया गया। तो अल्लाह ताला ने फरमाया फरिश्तों से मैंने इसको अपने हाथ से बनाया, यानी मेरे हुक्म से बनाया, मैंने इसमें अपनी रूह फूंकी है, मैंने तुमसे इनको सजदा करवाया है, मैंने इनको इल्म दिया है, इतनी खसूसियात इनके अंदर पाई जाती हैं, लिहाजा ये कैसे हो सकता है कि हमारी इतनी अजीम शान मखलूक जो नेक और साले भी होंगे वो उनको जो दुनियाएं हम रख दें और जन्नत तुम्हारे लिए कर दें, ये नहीं हो सकता है। तो बहरहाल इंसान अल्लाह ताला की बड़ी अजीम मखलूक है और सबसे आखिर में पैदा किया गया है, बड़े कमालात दिए गए हैं और जाहिरी तौर पर खूबसूरती दी गई है, बातिनी तौर पर इसमें बड़ी खूबियां रखी गई हैं, लेकिन ये सारी नेमतें जो आसमान से लेकर जमीन तक हैं और जमीन से लेकर आसमान तक हैं, ये सब क्या है, फना हो जाने वाली है। कुल्लू मन अलैहा फान, कोई भी चीज हो, हर चीज जो जमीन के ऊपर है वो फना होने वाली है। वयबका वजहु रब्बिके दुल जलाली वल इकराम, अब तेरे रब की जात बाकी रहेगी जो जलाल और इकराम और अजमतों वाला है। दुनिया फना हो जाएगी, लेकिन फना जो होगी तो किसी को मालूम नहीं कब फना होगी, यानी कयामत कब आएगी।
قرآن حکیم میں سورۃ طہٰ میں ارشاد ہے ان الساعۃ آتیۃ اکاد فیہا لتجزا کل نفس بما تسعیٰ. دو باتیں اللہ نے ساتھ میں بیان فرمائی ہیں. فرمایا قیامت تو آنے والی ہے لیکن میں اس کو چھپا کر رکھ رہا ہوں, کسی کو نہیں بتلاؤں گا. حدیث پہلے گزر چکی ہے, جبریل نے سرکار سے کہا تھا قوم الساعۃ, حضرت یہ بتلائیے قیامت کب آئے گی. سرکار نے کیا فرمایا تھا, مل مسئول عنہا بعالم من السائل, جس سے پوچھا جا رہا وہ پوچھنے والے سے زیادہ نہیں جانتا. یعنی جیسے جبریل تم کو نہیں معلوم قیامت کب آئے گی, فرشتوں کو کسی کو نہیں معلوم, جبریل تم کو نہیں معلوم قیامت کب آئے گی, ویسے مجھے بھی نہیں معلوم قیامت کب آئے گی. کوئی صاحب سائنسداں ہیں, واٹس ایپ میں ایک چیز چل رہی ہے, انہوں نے باقاعدہ حساب لگایا اتنے دن کے بعد حضرت وہ کیا کہتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا, اتنے دنوں میں جناب امام مہدی کا ظہور ہوگا, اتنے دنوں میں جناب اتنے سالوں میں قیامت آئے گی. سب بکواس ہے, تمہیں کیسے معلوم ہو گیا, نبی کو تو معلوم ہی نہیں. فرما رہے مل مسور عنہا بعالم من السائل, کوئی نہیں بتا سکتا قیامت کب آئے. اکاد اخفیہا, میں اس کو چھپا کر رکھوں گا. اور آئے گی کیوں, لتجزا کل نفس بما تسعیٰ, تاکہ ہر جاندار نے جو کچھ کیا ہے اس کا بدلہ دیا جائے. قیامت کا آنا ضروری ہے, آئے گے نہیں تو بھائی جنت کیسے ملے گی ہم لوگوں کو. یہ نمازیں پڑھ لے, روزے رکھ رہے ہیں, چاہے الٹے سیدھے کیوں نہ کچھ تو کر رہے ہیں نا, اس کا بدلہ سلا تو ملے گا نا, کوئی جگہ اس کی ہونی چاہیے. اس لیے قیامت کا آنا ضروری ہے, نہیں آئے گی تو جنتی جنت میں نہیں جائے گا, اور نہیں آئے گی جہنمی جنت میں نہیں آئے گا. اس لیے فرمایا لتجزا کل نفس بما تسعیٰ, تاکہ ہر نفس کو ہر جاندار کو جو کچھ نے کیا اس کا بدلہ دیا جائے. قیامت کب آئے گی تو معلوم نہیں ہے, لیکن قیامت کے علامات سردار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہیں, بہت ساری نشانیاں بیان فرمائی ہیں, وہ کوئی ایک مجلس میں نہیں بیان کیا جا سکتا. حدیث کتابیں بھری پڑی ہیں, ان میں سے چند نشانیوں کو میں نے گزشتہ جمعے کو بیان بھی کیا تھا. ان میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے جس کو آپ دیکھ رہے ہیں اس زمانے میں پیش آ گئی. سرکار نے جو 1450 سال پہلے 1400 سال پہلے بیان فرمایا تھا وہ نشانی اب پائی جا رہی ہے. فرمایا تھا یوشک الامم ان تدع علیکم کما تدع الاکلۃ الی قصعتھا, دنیا کی قومیں تمہارے اوپر اس طرح حملہ آور ہوں گی جیسے کھانا کھانے والے اپنے دوستوں کو بلاتے, آؤ بھائی کھانا کھا لو, آؤ بھائی کھانا کھا لو, اور چاروں طرف سے دسترخوان پر ہاتھ پڑتا ہے. ویسے دنیا کی ساری قومیں مل کر کے مسلمانوں پر حملہ کریں گی. پیش آ گئی نہیں قیامت, یہ ہو رہا نہیں, آج ہو رہا ہے, کتنا ہو رہا ہے, اس ملک میں بھی ہو رہا ہے, باہر ملکوں میں ہو رہا ہے. امریکہ نے اور اس کی اتحادیوں نے گزشتہ 20-22 سالوں میں تقریباً پوری دنیا میں 40-50 لاکھ مسلمانوں کا خون بہایا ہے, متحد ہو گئے. وہی فرما رہے ہیں سرکار, انتدال کما تدال اکالت ولا قصرتیا, جیسے کھانے والی جماعت سب کو جمع کر لیتی ہے بھائی کھا لو, ایسے سب متحد ہو جائیں گے. چنانچہ امریکہ نے سب کو متحد کر کے عراق کو تباہ کیا, افغانستان کو تباہ کیا, شام کو تباہ کیا جا رہا ہے, بہت سارے ملکوں کو تباہ کر کے کھنڈر میں تبدیل کر دیا, ساری ترقیات کو نیست نابود کر دیا. سرکار نے جو فرمایا تھا پیش آ گیا. صحابی کو تعجب ہوا, ایک صحاب نے عرض کیا من قلت یومئذ یا رسول اللہ, او کما قال, کہنے یا رسول اللہ کیا ہماری تعداد کچھ کم ہو جائے گی, مطلب یہ کہ ہم تو 1 لاکھ ہیں, کم و بیش ہیں, کیا مسلمان اس سب کم ہو جائیں گے, سب ان کو ہضم کر جائیں گے. فرمایا بل انتم کثیر, نہیں مسلمان تو بہت ہوں گے, اس زمانے میں 1.5 ارب مسلمان ہے, سمجھے آپ. اور پتے پر جیسے پانی ہوتا ہے نا, ہلتا رہتا ہے, ویسے پتے کا پانی بنا ہوا ہے. یہ آزمائش ہے, بدعمالیوں کا نتیجہ ہے, قیامت کی نشانی ہے. بل انتم کثیرون, فرمایا ولکنکم غثاؤن کغثاء السیل, لیکن تمہاری مثال اس کچرے جیسی ہوگی جو سیلاب کے پانی پر بہتا رہتا ہے, کوئی ٹھہراؤ نہیں ہے, کچرے کوئی حیثیت نہیں ہے. یہ تمہاری حالت ہو جائے گی, 20-25 کروڑ ہے یہاں, سمجھے. موب لنچنگ میں کسی کو پکڑا جاتا ہے, 10-20 آدمی لاٹھیوں سے اس طرح مارتے ہیں جیسے کوئی چوہا مارا جاتا ہے. اور بل انتم کثیرون ولکن دیکھو غصہ ان کا غصہ اس سیل, وہاں دیکھو فلسطین میں تباہی مچا رکھی اسرائیل نے, شام میں دیکھو مستقل پورا ملک شام
जो इंतहाई सरसब्ज और शादाब मुल्क था और तरह तरह फल फ्रूट पाए जाते हैं, आबहवा फिजा इंतहाई अच्छी, अंबिया का देश, मुल्क शाम जो है वहां पर बहुत सारे नबी पैदा हुए हैं, अंबिया का मुल्क है, तबाह करके रख दिया है। अफगानिस्तान को क्या किया, खंडरात में तब्दील कर दिया। वो तो अल्लाह ताला की ताईद है उनकी तालिबान की कि कुछ भी हो जाए लेकिन उनको अल्लाह ताला गलबा इनायत फरमा दिया है। तो ये तो होगा गुस्सा, उनका गुस्सा इससे वला यंज़अन्नल्लाहु मिन सुदूर अदुविकुम अल-महादा मिनकुम, और फरमाया ये भी होगा और जरूर होगा। अरबी कायदे के लिहाज से लाम और नून आखिर में आता है तो ताकीद के लिए आता है, फेल पर जब आता है। फरमाया ये जरूर होगा कि तुम्हारे दुश्मनों के दिलों से सीनों से तुम्हारी हैबत खत्म कर दी जाएगी, तुम्हारा रोब अक्वाम आलम पर नहीं रहेगा। छोटे छोटे मुल्क, बर्मा में क्या हुआ, बर्मा कोई हैसियत है, मामूली मुल्क है और जिंदा मुसलमानों को दफन कर दिया गया है, जिंदा दफन कर दिया गया, बाकी जो बच गए भागे फिर रहे हैं, सारा सालों की पनाह नहीं मिल रही है, कोई उनकी मदद करने को तैयार नहीं है। फरमाया अल्लाह ताला तुम्हारे दुश्मनों के दिलों से तुम्हारा रोब खत्म कर देगा। वले अज़िफन्नल्लाहु फी कुलूबिकुम अल-वहन औ कमा काल, और फरमाया अल्लाह ताला मुसलमानों तुम्हारे दिलों में वहन पैदा कर देंगे, ये तुम्हारे अंदर खराबी पैदा हो जाए। वहन पूछा गया, मल वहन या रसूल अल्लाह, ये वहन क्या चीज है, क्या चीज होती है? फरमाया हुब दुनिया व कराहियतुल मौत, कांटे की बात फरमाई है, दुनिया की मोहब्बत, दुनिया में ऐसा लग गए हैं कि आखिरत की फिक्र नहीं है, शरई अहकाम की परवाह नहीं करते हैं, अपनी दुनिया कमाने के लिए और खाने के लिए मजे करने के लिए अल्लाह नीन को अहकाम को तोड़ते हैं, दुकान में बैठे हुए नमाज को नहीं आ रहे हैं, घर में सो रहे हैं फजर नहीं पढ़ रहे हैं, रमजान का महीना है रोजा नहीं रख रहे हैं, ये दुनियाई की मोहब्बत तो है, हराम कमा रहे हैं दुनियाई की मोहब्बत तो है, जकात नहीं निकाल रहे हैं दुनियाई की मोहब्बत तो है, कितने लोग जकात निकालते हैं भाई। हदीस में आता है कि जमाना आएगा जकात मुसलमानों के लिए ऐसी हो जाएगी जो कुछ जुर्माना होता है, जुर्माना देने को जी नहीं चाहता, खाम खा के लिए पैसे दिए जा रहे हैं, ऐसे ही जकात का मामला हो जाएगा, अच्छे खासे नमाजी लोग जकात नहीं निकालते हैं, औरतें नहीं निकालती हैं, मर्द नहीं निकालते हैं, बहुत कम लोग जकात निकालने वाले और अल्लाह के नाम पर जकात के अलावा खर्च करने वाले भी बहुत कम हैं, कहां खर्च करते हैं। हमने ऐलान किया था कि मदरसे में मस्जिद में पेंट हो रहा है, 260,000 रुपये खर्च होंगे, आप हजरात कुछ ताउन फरमाएं। दो हफ्ता मैंने ऐलान किया, कुल चंदा हमारे नमाजियों में जिनमें बहुत सारे लखपति आते हैं, कुल चंदा हमारे नमाजियों का 20,000 रुपये हुआ है। मस्जिद के लिए पैसे नहीं दे सकते, मदरसे के लिए पैसे नहीं दे सकते, यही तो हमारे मराकिज है। सोचने की बात है, इतना बड़ा मजमा जुमे की नमाज में आते हैं, पंजाना नमाज में आते हैं, किसी ने चंदा नहीं दिया है, चंद हजरात जो चंदा दिया है मिला करके 20,000 रुपया। अब उस पर या खुशी मनाएं या अभी अफसोस जाहिर करें। तो फरमाया हुब दुनिया, दुनिया की मोहब्बत हद ज्यादा हो जाएगी, और जब दुनिया की मोहब्बत हो जाती ज्यादा तो आदमी आखिरत पर तवज्जो नहीं करता है, शरई अहकाम पर अमल नहीं करता है, दीन को पीछे डालता है, दुनिया को आगे डालता है। वकराहियतुल मौत, और जिहाद खत्म, मौत से डरेंगे, हालांकि एक सरबलंदी के जरिया है और ये काम तो हुकूमतों का है लेकिन कहीं कुछ नहीं है। तो मौत से करा, दुनिया की मोहब्बत ये वो चीज है कि दुश्मनों का रोब हम पर पड़ जाएगा, हमारा रोब खत्म कर दिया जाएगा और हमारे अंदर वहन को पैदा कर दिया जाएगा। ये कयामत की निशानी है, अब इस निशानी को मौजूदा दौर पर फिट करने की कोशिश कीजिए, यह आपका काम है। एग्जाम फरमाया लतत्तबिउन्ना सुनना मन कान कबलकुम शिवरम बिशिबरिन व ज़िराअम बिज़िराइन हत्ता लो दखलु जुहर रब्बिन तबितुमूहु। फरमाया मुसलमानों जरूर भी जरूर तुम लोग अपनी पहली कौमों की पैरवी करोगे, बड़ा माना खेस जुमला है, पहली कौमों की क्या पैरवी करोगे, यहां तक कि अगर वो लोग दाखिल हुए हैं गोह के सुराख में, गोह को घोपड़ कहते हैं, यहां छिपकली की तरह जानवर होता है आप जानते हैं, गोह के सुराख में घुसे इंतहाई पागलपन है, किसी जानवर के सुराख में घुसना इंतहाई पागलपन है। अगर पुरानी कौमों ने यहूद और नसाना ने गलत सलत काम किया है
तुम भी ये काम करोगे। एक साहब ने बताया कि सऊदीया में उन्होंने किराए पर एक मकान लिया, बहुत अच्छा मकान बना हुआ था, देखा तो बैतुल खला में दरवाजा नहीं और बैतुल खला बिल्कुल हाल कमरे के सामने है। हाल में कोई बैठे बैतुल खला वाला नजर आता है, बैतुल खला में कोई हो तो हाल वाला नजर आता है। मालिक के मकान से कहा भाई इस पर दरवाजा तो लगवा दो। कहने लगे अमरीका में बैतुल खला में दरवाजा नहीं लगता। देखा तो गोह के सुराख में घुस रहे हैं नहीं घुस रहे, ऐसे अहमकाना काम। अमेरिका के ईसाई अगर दरवाजा नहीं लगाते हैं और वहां पैखाना करता रहता है, यहां बैठकर एक आदमी खाना खाता रहता है, वही काम मुसलमान कर रहा है। देखिए ताज्जुब की बात है कि नहीं, अमेरिका में दरवाजा नहीं लगता बैतुल खला में, ये मुसलमान दरवाजा नहीं लगा रहा है। ये फरमाया तत्तबियुन्ना सुनना मन कान क़बलकुम, तुमसे पहले जो लोग गुजरे हैं तुम जरूर उनके तरीके पर चलोगे। शिबरम बिशिबरिन, बारिश के बराबर, हाथ के बराबर, यानी बराबर सराबर 100% उनकी पैरवी करोगे। आज क्या हो रहा है, आलम इस्लाम जिन मुल्कों को कहा जाता था वो कह रहे हैं कि हमने अपने गर्दन से इस्लाम का कलादा उतार दिया है, अब हमारा मुल्क इस्लामी नहीं है, हमारा मुल्क सेकुलर है और हमारा मुल्क उसी तरीके पर चलाया जाएगा जिस तरीके के ऊपर यूरोप अमेरिका वाले चलते हैं, और यहां पर वही तहजीब होगी जो यूरोप अमेरिका में है। जिना होगा, शराब होगा, दुबई ने किया कि नहीं किया, सऊदीया कर रहा है कि नहीं कर रहा है, यही तो है। शिबरम बिशिबरिन ज़राम बिज़राइन, बराबर बराबर चलते रहोगे। हत्ता लव दखलू जोहर दब्बिन, यहां तक कि अगर वो लोग दाखिल हुए किसी गोह के सुराख में, तबी तुमूहुम, तुम भी उनके पीछे चलोगे। गौर कीजिए, साहबा ने पूछा रसूलल्लाह ये हम किन कौमों की पैरवी करेंगे, आपने ये तो फरमा दिया पहली कौमों की पैरवी करोगे, पहली कौम से क्या मुराद है। फरमाया यहूद नसारा, ये है इनके तरीके पर चलोगे। पूरा मुस्लिमी मुल्क 57 मुल्क है, सब यहूद नसारा के पैरोकार है कि नहीं, सबके यहां उन्हीं की जमहूरियत जो अमेरिका की जमहूरियत है, जो यूरोप की जमहूरियत है, वही जमहूरियत चल रही कि नहीं, इस्लामी जमहूरियत कहीं नहीं पाई जाती है। और इतने गए गुजरे हो गए हैं, ईमान इतना कमजोर हो गया है कि जनाब सरदार दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तोहीन बाकायदा हुकूमत की जानिब से फ्रांस में की जा रही है, और सिवाय तुर्की के किसी मुल्क ने वहां के सफीर को वापस नहीं भेजा है। शर्म की बात है, छोटी छोटी बातों पर सफीरों को भगाते हैं, सफीरों को बुलाते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन पैगंबर इस्लाम जो कायनात का जौहर है और जिससे बड़ी शख्सियत दुनिया में कोई नहीं है, जिसके सब कायल हैं, सारे कमालात के मजमुआ हैं और सबसे ज्यादा अजमत वाले हैं, सबसे ज्यादा आन वाले हैं, बान वाले हैं, शान वाले हैं, उनकी तोहीन की जा रही है और मुस्लिम ममालिक वहां के सुफरा को भगाने को तैयार नहीं है। इतने तो गए गुजरे हो गए हैं, तो फिर आखिर कामयाबी कहां से मिलेगी, हुजूर से इतना भी ताल्लुक नहीं, सफीर नहीं भगा सकते हो, ये मुनाफिकीन है। अरबों ही को नहीं और दूसरे ममालिक क्या कर रहे हैं, सारे ममालिक वैसे ही उसी रंग में रंगे हुए हैं, समझे आप, मुनाफिकीन हैं ये लोग, लिबरल हैं, इनसे दूर हो चुके हैं ये लोग, इनको हुजूर सरवर कायनात सल्लम की जात गिरामी से कोई हकीकी ताल्लुक मोहब्बत नहीं मालूम होता है, ये भी कयामत की फितना है। बहरहाल मैंने दो निशानियां बयान किया है, वक्त ज्यादा हो रहा है, निशानियां तो बहुत सारी हैं, अब दुआ कीजिए अल्लाह ताला हम सबको कयामत के फितनों से बचाए, दीन में इस्तकामत इनायत फरमाए, दीन की फहम इनायत फरमाए, शरीयत के मुताबिक जिंदगी गुजारने की तौफीक इनायत फरमाए, दारैन की सआदतों से बहरवर फरमाए। वसल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही मुहम्मदिन वालिही व असहाबिही अजमईन, वाखिरु दुआवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।